अल्लाह की बनाई इन परिंदों की आवाजें बहुत ही खतरनाक हैं। सबसे पहले शूबिल। यह परिंदा जब भी अपना मुंह खोलता है तो लगता है कि कोई आतंकवादी आ गया है। नेक्स्ट लाफिंग कुकाबुरा। इसकी आवाज तो ऐसी है मानो कोई चुड़ैल हंस रही है। और लास्ट में लून। इसकी आवाज अगर कोई अकेले जंगल में रात को सुन ले तो सोचो उसका क्या होगा। बेशक अल्लाह जबरदस्त बनाने वाला है।